अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो के अंदर हम गैजेट बनाएंगे सोलर क्लीनर। सोलर पैनल हर घर की ज़रूरत है और इसकी सफाई करना भी घर की ज़रूरत है। आज की वीडियो के अंदर हम सोलर पैनल का वाशर बनाएंगे, इसे साफ़ करने वाला गैजेट बनाएंगे। चले आज की वीडियो को स्टार्ट करें।